राम राम भाइयों, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और भाई सपोर्ट करें अपने भाई को। भाई देखो, पिछले टाइम की वीडियो जो फर्स्ट जमाई थी तो ऊपर जैक की सपोर्ट भर के, और देखो नीचे भाई वेल्डिंग कर रहा है और सेंसर वाली गूगल्स लगा रखी ताकि आँखों खराब ना हो। और ये अपने लग गई थी भाई चोट, इसलिए अपन थोड़ा रिलैक्स कर रहे थे, बस सपोर्ट सपोर्ट कर रहे थे इसको, और बाकी काम भाई ने किया। देखो इस तरह के सपोर्ट की जाती है, जो नीचे चैनल के नीचे सपोर्ट लगती है और चादर को बिल्कुल बढ़ाया जाता है। इस तरीके से अपन 10 mm तक की चादर को भी सही से सेट कर सकते हैं। राम राम भाई।